वेलकम टू बरखा बर्तन स्टोर। दोस्तों लेके आ गए हैं नूतन कंपनी की मिक्सर 750 वाट होएगी 4 जार के अंदर में। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कैसी क्वालिटी रहने वाली है और रेट दे देंगे बहुत ही अच्छा। तो आ जाओ इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं पहले। ये दोस्तों मिक्सर जो है 4 जार के अंदर में आ जाती है और 750 वाट के अंदर में आती है मिक्सर। तो इसके अंदर हमें एक बॉक्स, दो बॉक्स और ये हो गया तीसरा बॉक्स, 3 बॉक्स मिलेंगे। और दोस्तों ये होने वाली है मिक्सर ग्राइंडर 750 वाट के अंदर में। दोस्तों ये हमारे पास बहुत ही पुराना मॉडल हैगा, मतलब 1 से 2 साल। ये देख लो, इस तरह की क्वालिटी होने वाली है, 750 वाट होने वाला है। और बगल में ये इसका ऑटो कट होने वाला है। अब इसके जार दिखा देता हूँ मैं आपको। दोस्तों ये इसका एक जूसिंग जार होने वाला है। क्वालिटी आप लोग देखिए, ये इस तरह निकल जाता है और ये ऐसे लग जाएगा। इसके अंदर क्या बोलते हैं, फिक्सिंग के लिए खांचे दे रखे हैं, इसमें आपको सही से लगाने होंगे। ये देखो, ये इस तरह लग जाएगा। प्लस ये इसका जो है मेटल में होने वाला है। ये देखो, इसमें आप जूस, लिक्विडाइजिंग कुछ भी करिए। अब दोस्तों बात करते हैं इसमें और इस बॉक्स के अंदर। इस बॉक्स में हमें मिलता है इसके ढक्कन, सभी लीड मिल जाएगी। और जो सभी ढक्कन होंगे वो लॉक सिस्टम में होने वाले हैं। ये देखो, क्वालिटी कुछ इस तरह की रहेगी, सब लॉक सिस्टम में जार होंगे। और ये रहे इसके जार। जो दोस्तों इसके अंदर जार मिलेंगे वो सारे स्टील के होंगे। ये देखो दोस्तों, सभी जार में मेटल का होने वाला। ये देखो, सब में। और सब सारे जार 4 पिन ब्लेड के अंदर में होने वाले हैं। अब एक बार इसको हम चला के भी दिखा देते हैं आपको, ये किस तरह वर्क करेगी। दोस्तों हमने प्लग इन कर दिया, ये देखो। अब दोस्तों इसका जार भी लगा के एक बार चला के दिखा देते हैं आपको। तो कितना नॉइस लेवल रहने वाला है इसका। और जो इसका ये बड़ा जार है वो 6 पिन ब्लेड के अंदर में होगा। ये इसका दोस्तों चटनी जार है, इसे भी एक बार चला के दिखा देते हैं आपको। अब दोस्तों जो इसका लास्ट जार बचता है वो ये है, इसको जूसिंग जार भी बोला जाता है। अगर आपको मसाले वगैरह पीसना तो आप ये सब चीज़ें निकाल सकते हैं इसकी। आप डायरेक्ट इसको ऐसे भी लगा के चला सकते हैं। और अगर जूस वगैरह निकालना हो तो आपको ये जार इस तरह लगाना पड़ेगा और ये ऐसे ऑन हो जाएगा। और सारे जूस इसके अंदर छन के इस साइड में आ जाएगा, आप डायरेक्ट यहाँ से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये होने वाली है नूतन की जूमिक्स मिक्सर ग्राइंडर। क्वालिटी आप बताना कैसी लगी आपको। 750 वाट होने वाली है और इसका 45 मिनट कंटिन्यू रन टाइम होने वाला है। बात करें इसकी प्राइसिंग की, कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ में इसके हम दे देंगे गिफ्ट आपको।
स्पेशल ऑफर भी इस मिक्सर के साथ रहने वाला है। जिसको भी बाय करनी है फटाफट कांटेक्ट कर ले। और जो शॉप पे आके लेना चाहता है उसके लिए एड्रेस रहने वाला है बरखा बर्तन स्टोर, राम पार्क, लोनी, गाजियाबाद में। आइए, आप सभी का वेलकम है।